अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू प्रभात पेट हाउस। उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, सबके बर्ड्स भी ठीक होंगे और आपका शौक भी ठीक होगा जो आपने घर में पाला हुआ है और आप उसका अच्छी तरीके से ख्याल रखते होंगे। तो आज की वीडियो बड़े मज़े की, बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, उसके बाद आपने फैसला खुद करना है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो टॉपिक है उसमें मैंने जो ऑब्ज़र्व किया है, जो मेरे पास बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं और बहुत से काले भी आई हैं, बहुत से दोस्त अहबाब भी पूछ रहे थे, उस बारे में मैं ये वीडियो बनाऊंगा आज की। तो आज की जो क्वेश्चन आए थे उसमें बहुत से लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि हम लोग मुर्गियों का कारोबार शुरू करना चाहते हैं, तो उसके बारे में बताएं कि कैसा है और मुर्गियों के कारोबार में प्रॉफिट क्या है। तो जो मैंने एक रिसर्च की है उसके मुताबिक पहले मैं आपको क्वेश्चन बताता हूं कि कौन कौन से आए हैं और उसके अलावा जो है आपने क्या करना है और किस तरह से मुर्गियों के कारोबार को शुरू करना है। तो सबसे पहले जो बात है ये कि हम लोग मुर्गियों का कारोबार करना चाह रहे हैं पाकिस्तान में, वो कैसा है। तो आपको इसके लिए दो चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी, एक ये प्लानिंग और दूसरा मैनेजमेंट। प्लानिंग ये है कि आप जिस टाइम चिक्स डालना चाह रहे हैं, चूज़े डालना चाह रहे हैं या फिर आप मुर्गियां रखना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आपको प्लानिंग पहले करनी पड़ेगी, लेने से पहले मुर्गियां वगैरह। और उसके बाद मैनेजमेंट, जब आप चिक्स डाल लेंगे तो मैनेजमेंट उसके बाद करनी पड़ेगी। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप ना कीजिएगा ताकि कोई पॉइंट आपसे मिस ना हो जाए। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने प्रभात पेट हाउस को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, काइंडली यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और उसके अलावा फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें। तो आप मुर्गियों का कारोबार करना चाह रहे हैं या बर्ड्स का कारोबार करना चाह रहे हैं, जो भी करना चाह रहे हैं, आपको सबसे पहले प्लानिंग करनी होगी और उसके बाद मैनेजमेंट करनी होगी। उसके लिए आप जैसे मेरी वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं या फिर किसी और की वीडियो यूट्यूब या फेसबुक पेज पे देख रहे हैं, तो आपने वीडियो देखने के बाद ये नहीं कि एकदम से मुर्गियां डाल लेनी। उसके लिए आपको पहले सबसे पहले खुद रिसर्च करनी पड़ेगी। अगर आप इस तरह किसी से भी जाके पूछेंगे कि भाई हम लोग बर्ड्स का या मुर्गियों का कारोबार करना चाह रहे हैं, तो उस भाई का आपको रिप्लाई यही होगा कि भाई ये काम ना करें, इस काम में कोई फ़ायदा नहीं है। बंदा पूछे अगर इस काम का कोई फ़ायदा नहीं है तो आपने क्यों कर रहे हैं या क्यों किया हुआ है। तो उसके लिए आपने ये क्वेश्चन उनसे नहीं पूछने, आपने ये वाले क्वेश्चन पूछना है कि भाई मैंने मुर्गियां रखी हैं, उनको कौन सी फीड दूं, उनकी किस तरह केयर करूं और वैक्सीनेशन कौन सी करनी है। अगर आप ये कर लें कि आप सबसे पहले अगर आप मुर्गियों का कारोबार शुरू करना चाह रहे हैं तो किसी भी फार्मर के साथ एक हफ़्ते तक तकरीबन काम कर लें या उसके उसके साथ रह लें, उसको ऑब्जर्व कर लें कि कौन सी वैक्सीनेशन कर रहे हैं, कौन सी फीड दे रहे हैं और क्या कर रहे हैं। और उसके बाद आपकी प्लानिंग के बारे में बात की जाए तो आप सबसे पहले ये देखना है कि आप मुर्गियां या बर्ड्स किस मकसद के लिए रख रहे हैं। वह उनसे अंडे लेना चाह रहे हैं और या फिर आप उनसे ब्रीड लेना चाह रहे हैं या आप गोश्त के सिलसिले में कर रहे हैं कि गोश्त को फ़रोख्त करना है। तो ये प्लानिंग बहुत ज़रूरी है और उस हिसाब से आपने बर्ड्स लेने और आपने सीज़न का इंतखाब भी कर लेने। लेकिन उससे पहले आपकी प्लानिंग वाला ऐसा शामिल होना चाहिए कि आप किस मकसद के ज़रिए कर रहे हैं, क्योंकि अंडे सेल करने का सीज़न भी और होता है, गोश्त का सीज़न और बर्ड से ब्रीड लेने का सीज़न भी और होता है। सीज़न के हिसाब से ये काम करना पड़ता है। तो ये होगी प्लानिंग। और मैनेजमेंट का ये है कि आपने उनको टाइम पे वैक्सीनेशन करनी होती है, फ़ीड का निज़ाम करना होता है और उसकी प्राइस का भी आपको पता होना चाहिए। उससे पहले मैंने आपको पहले बताया है कि सबसे पहले आपने ऑब्ज़र्व करना है, रिसर्च कर लेनी है, अपने पास सब कुछ नोट कर लेना है कि इनकी खर्चा कितना आ जाएगा। अगर आप किसी से पूछेंगे तो उसका रिप्लाई यही होगा कि इस काम को ना करें। अगर आप खुद रिसर्च कर लेंगे, उनसे ये चीज़ें पूछ लेंगे, तो आपके लिए ये आसानी होगी। कोई भी काम करने से पहले उसके बारे में मालूमात हासिल करना या वो काम आप पहले किया हो तो बहुत ज़रूरी है। ये इसके बारे में मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाई थी आपने देखी होगी। तो अगर आपने नहीं देखी है वीडियो तो पहले वो वीडियो देख लें। फेसबुक पेज पे आप देख रहे हैं तो फेसबुक पेज पे भी अवेलेबल है, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो यूट्यूब पे भी अवेलेबल है। तो आपको सारी स्टोरी समझ में आ जाएगी। अगर आपको इन चीज़ों को नहीं पता होगा तो आप नुकसान ही उठाएंगे, क्योंकि आप लोग ज़ाहिर सी बात है रिस्क हलाल कमाना चाह रहे हैं कि आपके पास भी दो चार पैसे। सबसे पहले शर्त तो यही है कि हर कोई रिस्क हलाल कमाना चाह रहा है, इस मकसद के लिए कारोबार स्टार्ट किया। कोई भी कारोबार हो पैसे के मकसद के लिए स्टार्ट किए, लेकिन कारोबार कौन सा करना है ये चीज़ आपने पहले प्लानिंग कर लेनी है। आप उनसे ब्रीड लेना चाह रहे हैं या फिर आप उनसे चिक्स लेना चाह रहे हैं या अंडे फ़रोख्त करना चाह रहे हैं, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप उनसे ब्रीड लेना चाह रहे हैं तो ब्रीडिंग का सीज़न होता है अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर। और इस ये ब्रीड लेने का सीज़न भी होता है दिसंबर। और जनवरी जो सीज़न होता है गोश्त का सीज़न भी होता है, उसमें
गोश्त का सीज़न कर ले सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, ये वाले सीज़न ब्रीडिंग के भी होते हैं और गोश्त के भी होते हैं, क्योंकि सर्दी होती है, हर कोई देसी चूज़ा लेना चाह रहा होता है, हर कोई कहता है कि देसी मुर्गी को गोश्त खाएं या सूप वगैरह पिएं। और अगर अंडों के सीज़न की बात की जाए तो अंडों का सीज़न स्टार्ट होता है जून, जुलाई, अगस्त, ये वाले सीज़न अंडों के होते हैं और अंडों इसमें भी फ़रोख्त होते हैं। और अगर आप इनसे चिक्स वगैरह मतलब ब्रीड लेना चाह रहे हैं तो ये वाले सीज़न भी हो गए। और आपको मैंने ये सारी चीज़ें बता दी हैं इस वीडियो में। तो काइंडली आपसे गुजारिश है कि आपने सबसे पहले खुद ऑब्ज़र्व कर लेना है, रिसर्च कर लेनी है। प्लानिंग और मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है किसी भी काम में। अगर आपको इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए कि मुर्गियों की बीमारियां और उसके इलाज, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी। ये नहीं आपने मुर्गियां डाली और उसके अंदर बीमारी आ गई और आप कहें ये क्या हो गया, आपको कुछ पता ही ना हो, आपको फिर इससे नुकसान होगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आप मुर्गियों का या बर्ड्स का कारोबार स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो आपने सबसे पहले जो है ना उनके साथ थोड़ा बहुत टाइम लगा लेना है, ताकि आपके पास जो है ना अच्छी तरह से ब्रीड आ सके। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई। काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।